I think it was a brilliant idea that encourages the women realtors, and it encourages younger girls also to get into a profession like this. So it was amazing. Absolutely, thank you so much. Anything that you want to share with us, you know, in two words, like, you know, aapne itni achhi cheeze bol di about the women empowerment and, you know, they being into the real estate segment. Anything for the future prospects? You know, actually, मुझे नहीं पता था, because ये जो रियल्टी का बिजनेस है, हमेशा मैंने आदमी ही देखे हैं इसमें, तो मुझे नहीं पता था कि इंडिया में इतनी औरतें हैं जो इस बिजनेस को रन करती हैं. सो इट वॉज अ लर्निंग एक्सपीरियंस फॉर मी. और मुझे लगता है कि और एज अ करियर ऑप्शन, जहाँ पे बेटे जाते हैं अर्बन डेवलपमेंट और रियल्टी सीखने के लिए, आई थिंक मोर एंड मोर बेटियाँ भी जाएंगी अभी ये सीखने के लिए. सो इट्स अ गुड थिंग आई थिंक. वाओ, दैट्स सो अमेजिंग. रॉर इज राइज ऑफ अ रियल्टर. इट वॉज ऑर्गेनाइज बाई रीक, एंड आई रियली अप्रिशिएट दैट दे हैव ऑर्गेनाइज्ड इट, बिकॉज इट इज फॉर द वुमेन रियल्टर्स. व्हेन दिस गाइज केम, जब ये लोग इस इवेंट के लिए मेरे पास आए, आई थॉट इट वॉज स्पेक्टेक्युलर. मुझे पता नहीं था कि इतने वुमेन रियल्टर्स हैं हमारे देश में. सो इट वॉज समथिंग दैट आई लर्न, एंड आई थॉट इट वॉज अमेजिंग टू सी दैट, एंड आई वॉन्ट टू मीट द वुमेन रियल्टर्स. सो टोटली एक्साइटेड अबाउट इट. या थैंक यू एवरीबडी. थैंक यू. राइज ऑफ अ रियल्टर. एज अ ब्रोकर, एज अ चैनल पार्टनर, वी नो हाउ वी स्ट्रगल, एंड नाउ वी वॉन्ट टू राइज एज अ इंडस्ट्री. And we have taken this initiative to be a women-centric event. So we called Sonali Bendre. We all know her story, how she fought from the cancer. It was very motivational. That is how we bring Sonali Bendre in. So since how long you have been doing this? Sorry? Since how long you have been doing this? I mean, you wrote up such a... For RIC, Real Estate Agents Association of Kandivali, it's a first event under the NAR, National Association of Realtors. National Association of Realtors is doing this event since long time. What does it help out the retailers? See, basically it's all about networking, marketing, and that's it. That is how it helps. Around 1,000 people getting under one roof and doing business. And lastly, what's your plan for the future to make it more big? For the future, what is the planning? See, hopefully, next time we'll do, right now we are targeting 1,000 people. We'll be targeting definitely nothing less than 1,500, 2,000 people. Okay. Thanks, sir. And of course, people from across the India. Thank you, sir. Thank you. Rupali? And I am the current president of Real Estate Agents Association of Kandivali, which is known as REAK Mumbai. REAK Mumbai is part of NAR India, in which there are 43 associations across 29 cities and 16 states of India. NAR India is also affiliated with NAR USA. There was a convention happening at the US on 14th of November this year, but people have still traveled to US and again back to Mumbai for the RAR. So definitely this is a very good event which we are facing right now, which we are enjoying right now, with Mr. Jakshay Shah and Sonali Bindre. Two motivational speakers have already done their job and motivated around 964 people sitting in the crowd, and we are still waiting for two better and better, Mr. Sanjay Rawal and Mr. Vivek Bindra from the Bada Business. Two more speakers are coming, and three panels are going on today. First half, there is one panel, and after the lunch session, there are two big panels. Please attend the panels if you are here, and if not, follow us on Google or YouTube or Facebook. You will get a link for the event even after the post-event. Thank you. What does this help out to the retailers who are coming over here? Rise of a realtor, sir, if we talk about this here, पहले एक ब्रोकर का अगर हमारा जो वीडियो अगर लोगों ने देखा होगा यहाँ पे जो उपस्थित थे या जो हम लोगों को लाइव देख रहे थे, अगर उन्होंने हमारा वीडियो देखा होगा तो उनको पता चलेगा कि एक जर्नी जो ब्रोकर की थी, पहले लोग उनको दलाल बुलाते थे, फिर उनको एक चैनल पार्टनर का नाम दिया गया, फिर उनको एक आर्किटेक्ट्स ऑफ लाइफ, आर्किटेक्ट ऑफ ड्रीम का सपना दिया गया, एक खिताब दिया गया. नाउ वी हैव टर्न टू रियल्टर्स. हमारी जो टेक्नोलॉजी है, यही हमारी ताकत बन चुकी है, यही हमारी ढाल बन चुकी है, और हमारे जितने भी ट्रस्ट फैक्टर्स जो लूजिंग में लोग हो रहे थे, वो चीज़ों को हम लोग रिजॉल्व कर करके एक अलग पीढ़ी बना रहे हैं. एक अलग जनरेशन का ये वर्जन बन रहा है रियल्टर का, कि जहाँ पे लोग आँख मूंद करके भरोसा कर सकते हैं किसी भी रियल्टर के. थैंक यू सर. थैंक यू. स्टार्ट अगेन. डोर बंद रखेंगे तो इसमें एक डोर बंद करें.
उधर का खुल गया। ओके, आई एम अमित चोपड़ा फ्रॉम गोवा। आई एम द चेयरमैन ऑफ गोवा एसोसिएशन ऑफ रियल्टर्स एंड द प्रेसिडेंट इलेक्ट ऑफ NAR इंडिया। आई एम सो प्राउड टू बी हियर एट रोर। आई डोंट थिंक यू गाइज कैन हियर मी प्रॉपरली, बट स्टिल थैंक्स अ लॉट फॉर टेकिंग आउट टाइम्स। एनी क्वेश्चन यू कैन आस्क मी। सी, दिस इवेंट स्प्रेड्स अवेयरनेस फर्स्टली, कि हमारा धंधा खाली वो नहीं है कि जो ट्रेडिशनल समझते थे ना, कि एक अंगूठा छाप ब्रोकर होता था, वो खाली एक कार्ड छापता था, नंबर लेता था और काम करता था। अ रियल्टर इज मच बियॉन्ड दैट। आपको नॉलेज चाहिए, आपको डोमेन नॉलेज चाहिए, खाली ये नहीं कि इस एरिया में क्या रेट चल रहे हैं। आपको हर रूल्स रेगुलेशंस, द सरकारी नियम क्या है ज़मीन के, आपके व्हाट आर द यू नो रेगुलेशंस पर्टेनिंग टू डेवलपमेंट, क्या कितने फ्लोर अलाउड है, कितने नहीं है, आप क्या बेच रहे हो उसके बारे में आपको हर चीज़ जानना चाहिए। पीपल कम टू अस नॉट फॉर यू नो जस्ट कि मेरे को एक फ्लैट दिला दो या मेरे को एक क्या कहते हैं फ्लैट किराए पे चाहिए, बट टू गेट इन्वेस्टमेंट एडवाइस। और हमारा बिजनेस, लोग ये सोचते हैं रियल एस्टेट बेचना है, वो नहीं। हमारा एक्चुअल बिजनेस है टू गिव इन्फॉर्मेशन एंड नॉलेज अबाउट प्रोजेक्ट्स, ताकि वो अपनी लाइफ की सेविंग्स को प्रॉपरली इन्वेस्ट कर सकें और कमा सकें। ऐसे इवेंट्स नॉलेज बढ़ाते हैं, आपकी अवेयरनेस बढ़ाते हैं, ट्रेनिंग प्रोग्राम्स होते हैं, इंट्रैक्शंस होते हैं एंड नेटवर्किंग होती है। प्राइमरली ये सारी चीज़ें ये भी बताती हैं कि द इंडस्ट्री इज़ इवॉल्व्ड, बहुत आगे निकल चुकी है इन सारी चीज़ों से, और इट इज़ इवॉल्विंग डे ऑन डे। मैं 32 इयर्स पहले जब शुरू करा था, द इंडस्ट्री वॉज वेरी डिफरेंट। फॉर मी टू एक्सेप्ट डिजिटलाइजेशन एंड द इंडस्ट्री वॉज अ ह्यूज जम्प। सो बहुत सारी चेंजेस लाते हैं एंड सच इवेंट्स रोर बेसिकली राइज ऑफ अ रियल्टर है। इन इंडियाज़ इकनॉमी, इफ इट इज़ टू रीच 10 मिलियन by the what was projected by Jakshay ji, real estate industry will play the primary role. Unhone 4 trillion bola hai, being modest about it, fact is with the allied industry, even today we are 46% of the GDP. 8% jo government kehti hai is direct sales, but if with the allied industry, everything that you see is real estate, sir. Hum yahan khade hain, ye real estate hai. Aap yahan khade hain, aap media hai. You are one of the four pillars, but the fact is real estate employs even bigger than the government of India does, and I am saying it with conviction. Hamara bahut bada sector jo aata hai na is non-organized. We are trying to make the industry organized and trying to ensure that people benefit by interacting with people like us, and iski information sab jayegi to everybody wants to. Hamara aim ek aur bhi hai, to attract the younger generation to come and join it and treat it as a profession, not as a कुछ भी नहीं कर सकते तो आप ब्रोकर बन जाओ। नहीं, आज की डेट में आकर आपको ब्रोकर बनना है तो आपको बहुत बेहतर बनाता है। यू हैव टू बी बेटर देन इवन, वी हैव टू बी लीगल एडवाइजर्स, वी हैव टू बी फाइनेंशियल एडवाइजर्स, एंड वी हैव टू हैव डोमेन नॉलेज ऑफ कंस्ट्रक्शन डेवलपमेंट, क्या अच्छा है क्या नहीं, हर चीज़ जानना होता है। वास्तु कंसल्टेंट भी बनना पड़ जाता है एंड कई बार इमोशनल कंसल्टेंट भी बनना पड़ता है, but that is how it is. So thank you all, thanks for anything, any questions you have about the event, I'll be here. Thank you. Real Estate Agent Association of Kandivali, RIC ka secretary hu. Real Estate Agent Association of Kandivali, hosted by ROAR, Rise of a Realtor, supported by NAR India, National Association of Realtor. Aaj ye 21 November 2023 Sahara Star mein jo इवेंट हो रहा है, रॉर राइज ऑफ अ रियल्टर, जो बेसिकली वुमन सेंट्रिक पे है, महिलाओं को बढ़ावा देने के लिए, और इस रियल्टी के सेक्टर में काफ़ी सारी जो भी कठिनाइयां जी पहले आई थी वो रेरा ने भी ख़त्म कर दी है, और अब इसका जो फ़ायदा है वो सारे डेवलपर्स को और सारे रियल्टर चैनल पार्टनर्स को भी मिल रहा है। महिलाओं के लिए इसमें एक काफ़ी अच्छा इनिशिएटिव है कि जो भी नई महिलाएं है उनको इस इवेंट में शामिल होकर, इस रियल्टी सेक्टर में शामिल होने के लिए हम लोग न्योता दे रहे हैं। तो मेरे हिसाब से ये सब महिलाएं जो हमारे बिज़नेस में आ सकती है सेफ्टी के साथ,
कोई भी इश्यू, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। जैसे कि सोनाली बेंद्रे जी ने कहा कि महिलाएं सब कुछ कर सकती है, मल्टीटास्किंग भी है, तो ये रियल एस्टेट सेक्टर में भी आ सकती है। तो मेरी अपील है सबसे, सभी महिलाओं से, कि आप ही इस सेक्टर में जुड़िए और अपने फैमिली की और सबकी विशेष सबका विज़न पूरा कीजिए। थैंक यू। जो डायरेक्टर या जो भी बोलो, तेज शाह, केविन शाह और हम लोग लास्ट ऑलमोस्ट 23 इयर्स से ये फील्ड में है। और रिग के अंदर हमने ये साल एज ए सिल्वर स्पॉन्सरशिप दी हुई है, बहुत अच्छी तरह से उन्होंने अरेंजमेंट की हुई है और बहुत अच्छी तरह से उन्होंने हम लोगों को प्रेजेंट भी किया है और आगे हमको कैसे बढ़ना है और क्या करना है, ये हम एक दूसरे के साथ कनेक्ट होके लोगों को साथ कनेक्ट होके हमारा बिज़नेस हम आगे कैसे बढ़ा सकते हैं वो बिज़नेस को, इसीलिए हम इस तरह से यहाँ पे ज्वाइंट हुए हैं। मैं चाहूँगा थोड़ा बहुत हमारा जो यंग ब्लड है तेज शाह, वो कुछ इस बारे में कहें। इट वॉज़ अ नाइस एक्सपीरियंस फॉर मी, इट वॉज़ फर्स्ट टाइम फॉर मी एंड मेरे लिए कुछ मोटिव एंड कुछ सीखने को मिल रहा है ग्रोइंग फॉर फ्यूचर के लिए भी, एंड एक्सपीरियंस वॉज गुड विथ रोर एंड फर्दर इट। इट्स अ गुड एक्सपीरियंस, कुछ नया सीखने मिल रहा है, लोगों को जानने मिल रहा है, नई स्ट्रेटेजीज है, नए पैनल्स है, और कैसे आगे बढ़े, कैसे काम करे और कैसे मिलके काम करे वो सीखने मिल रहा है। इट्स अ गुड एक्सपीरियंस। थैंक यू सो मच। टेक्स केयर ऑफ ऑपरेशन एंड बिजनेस डेवलपमेंट आर कंपनी। बेसिकली डेम इंफ्रा इज स्लाइटली अ न्यू कंपनी, वी आर 4 years ओल्ड कंपनी, बट वी हैव बीन इन दिस इंडस्ट्री फॉर मोर देन 25 years। अर्लियर वी यूज टू ऑपरेट इन द नेम ऑफ रिद्धि सिद्धि डेवलपर्स एंड देन वी हैव रीफॉर्म्ड आवर कंपनी विद सर्टन न्यू आइडियाज एंड नाउ वी ऑपरेट इन द नेम ऑफ डेम इंफ्रा एंड अंडर द अम्ब्रेला ऑफ डेम इंफ्रा वी हैव 6 ऑनगोइंग प्रोजेक्ट्स करंटली। अबाउट द इवेंट इंट्रोडक्शन, like Karan just mentioned, I am Devesh Mittal from DEM Infra. I am one of the directors here. I handle operations and business development. This event for us has been an important partnership. The channel partners are probably the most important source of our sales that is there even in the world of digital marketing today, and so this partnership we hope goes a long way, and so we are here to support them and cheer them on. Obviously, these people are our extended families and they're part of our companies in certain way.